बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब देख रहे होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। दोस्तों मैं खलील गाजी खान से बात कर रहा हूँ। ये मेरे पास मेहमान होते, इन्होंने कुछ जानवरों की ख़रीदारी की है, तो बाकी मैं आपसे इनकी मुलाकात भी करवाता हूँ। कहाँ से आए हैं, टोटल इन्होंने हमसे कितने जानवर परचेज़ किए, और जानवर ये हमारे फार्म पे इनको महंगे दिए हैं या सही दिए हैं, तो बाकी दोस्त आपको खुद बताएंगे। पहले ये किसी और गोट फार्म पे भी इन्होंने विज़िट किया, मैंने कहा विज़िट कर रहे हैं आप मेरा भी रेट चेक कर लें, और दूसरे भी हमारे डेरा गाजी खान में फार्मर है, ये उधर भी विज़िट किया है, उन्होंने इनके साथ कैसे रवैया रखा है तो ये भी बताएंगे, और जो मैंने इनके साथ रवैया रखा है ना, ये आपको भाई खुद बताते हैं। बाकी हमें तो दोस्त अपना वीडियो बनाने का फ़ायदा नहीं होता, फ़ायदा सिर्फ ये होता है ताकि अगर आपने भी गोट फार्मिंग करना चाहते हैं, अगर आप जानवर ख़रीदारी करना चाहते हैं, तो भाई आपको खुद बताएंगे जानवर सस्ते दिए हैं या महंगे दिए हैं, और खाने पीने का रहने का इनके साथ किसी किस्म का मसला तो नहीं हुआ, तो बाकी आपको दोस्त खुद बताएंगे। अगर आपने भी सस्ते और अच्छे जानवर लेना चाहते हैं तो मेरा भी रब्ता नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद है। लोकेशन मेरी डेरा गाजी खान है, तो फार्म पे अगर डेरा गाजी खान है तो मेरा भी माल लेना ना लेना नसीब की बात है। अगर डेरा गाजी खान में आना है तो खलील गुड फार्म पे विज़िट ज़रूर करना है। बाकी अभी बाइक कैमरे से इनके जानवर भी दिखाता हूँ, भाई से मुलाकात कराता हूँ, इसलिए वीडियो फ्रंट कैमरे से बनाता हूँ मेरा भाई, ताकि आप दोस्तों को पता जो बंदा साथ में वीडियो बना रहा है वो ये कर। बाकी बाइक कैमरे से वीडियो देखें तो दिल खोल कर लाइक करना है। और ये बाकी महिला से भाई ने जानवर लिए हैं, इसमें मेरा भी राजनपुरी भी जानवर लिए हैं, और बीतल बकरा भी है, और बाकी ये इस तरफ जो है ना ये जानवर खड़े क्यों हैं, बाकी जो है ना मेरा भाई वो जो है ना वो दूसरी तरफ खड़े क्यों हैं, क्योंकि मेरा भाई जगह कम है, जानवर ज़्यादा थे, कुछ अल्लाह की इधर ठहराए हुए हैं और कुछ जो है ना उधर ये थोड़ा सा छोटा साइज़ के लिए हैं बकरियां, और बाकी ये जो है ना ये बड़े साइज़ के लिए। तो बाकी मेरा भाई आप दोस्तों ने भी दुआ करनी है, अल्लाह पाक इनके कारोबार रिज़्क़ में बरकत अता फरमाए, और मज़ीद मेरा भाई शौक़ करने की तौफीक अता फरमाए। मेरा भाई 500-400 मुनाफा लेके मैंने इनको जानवर दे दिए हैं, ताकि मैं यही कहता था ये उधर लेके जाएंगे अपनी जगह पे, तो हम जब इनसे लोग पूछें किन से जानवर लिए हैं तो मेरा भी हम ये कहते हैं हमारी कस्टमर गाहकी बने और दोस्तों का मेरा भाई शौक़ भी होता रहे। तो सारे दिन चला के दिखाते हैं। मेरे पास नुक्स वाला माल नहीं होता और बीमार माल नहीं होता, बगैर नुक्स साफ़ चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह से आपको मिलेगी। अगर आप मेरे फार्म पे मेरा भाई नहीं भी आ सकते हैं, तो अगर आपने कार्गो के लिए जिस तरह का भी माल ऑर्डर करना चाहते हैं तो मेरा भाई मेरी पूरे पाकिस्तान में कार्गो सर्विस है। फार्म पे आना, ये तो माल मेरा भी सेल हो गया है, इधर अगर आप दोस्त आना चाहते हैं इंशाल्लाह से आपको हज़ारों की तादाद में जानवर देंगे, और रेट जो है मेरा भाई इंतहाई माकूल और मुनासिब देंगे। बाकी भाई आपको खुद बताते हैं, वीडियो पूरी तरह पसंद है तो दिल खोल कर लाइक शेयर करना है, बात कर दी भाई खड़े। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है भाई, ठीक है? शुक्र अल्लाह का। आपका नाम क्या सर? मेरा नाम है मशाहद है जी। अच्छा, ये शहद भी आप कहाँ से आए हैं? मैं लाहौर से आया हूँ जी। ये लाहौर कौन सी जगह से? लाहौर आया हूँ बापटा टाउन से मैं। अच्छा शहद भैया, आपने ये टोटल कितने जानवर लिए हैं? मैंने 40 जानवर लिए हैं। एक कौन कौन से जानवर है इसमें? 10 बकरे हैं और 30 बकरियां हैं गोट फार्मिंग के लिए। अच्छा शहद भाई, ये आपकी मैं वीडियो बना रहा हूँ, आप इधर हमारे पास आए हो, आपको जानवर महंगे दिए या सही दिए हैं? जानवर बहुत सस्ते मिले हैं, इधर रहने का आने का कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप खुले दिल से इधर आए, आपकी ताबेदारी होगी और आपको जानवर मकूल और राहत कीमत पे मिलेंगे। अच्छा शायद भाई, मैंने आप मेरे पास तो पहले डायरेक्ट नहीं, आप पहले दूसरे भी फार्म पे विजिट किया, उधर रेट ज्यादा था या मेरा रेट बहुत ज्यादा रेट था? अच्छा, आपके पास आए हैं, बहुत मकूल और बहुत सस्ते रेट पे हमें ये जानवर मिले हैं। हम और लोगों को भी ये बताना चाहते हैं कि जब भी आए खलील भाई का पूछ के आए और इनके पास आए, इनके पास रहने का और खाने पीने का हर तरह का बंदोबस्त है, और जानवर बहुत मकूल और बहुत कम रेट पे आपको मिलेंगे। अच्छा ये शायद भी आप ये भी बता दें, आपने मैं से तो काफ़ी अच्छा दे दिया, आप ये भी बता दें आप कितना अरसा से ये हमारे वीडियो देख रहे थे? मैं तकरीबन 1.5 साल से ये आपकी वीडियो देख रहा था। मैं अभी आया हूँ आपके पास और मुझे बहुत अच्छा लगा आपके पास आके जी। सही है। और मैं और दोस्तों और सब आपके जानने वालों को ये बताना चाहता हूँ कि आपके पास आए और ये काम करें। ये सुन्नत वाला काम भी है, ये सुन्नत वाला काम भी है। हाँ अच्छा, सही हो गया।
तो अच्छा पहले उधर आपको तो ये आपने हमसे ज़्यादा से ज़्यादा आप आधे घंटे में ये जानवर ले लिए 40 जानवर? 40 जानवर मैंने आधे घंटे में लिए हैं। अच्छा अगर ये तो आपने शायद भी माल ले लिया है, अगर कोई और दोस्त है इसके अलावा और माल मिलेगा, कितना माल देगा तो आपको विजिट कराया है? जितना माल आप चाहेंगे आपको उतना माल मिलेगा, जैसा माल चाहेंगे वैसा माल आपको मिलेगा। आप एक दफ़ा विजिट ज़रूर करें। हाँ, विजिट ज़रूर करें आप। मैंने कहा भाई अपनी मर्जी से चॉइस करो, जो आपको चीज़ पसंद है वो ले लो, अगर नहीं पसंद है वो आप ना लो। अभी और कोई मैसेज देना बस काफ़ी है? काफ़ी। चलो ठीक है, मेरी तरफ देखें, बस ये भाई ने मैसेज दे दिया। अभी कुछ देना मैसेज बड़ा सा दे दें अपने लोहरी भाइयों के लिए। मेरे लोहरी भाइयों के लिए यही मैसेज है कि आप खलील भाई के पास आएँ। आपको मकूल और रैत, बहुत रैत, आम फार्मों से बहुत रैत आपको ये जानवर परचेज करेंगे। आप आएँ इनके पास, आपको रहने के लिए, खाने पीने के लिए किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप ऑनलाइन इनसे ख़रीदना चाहते हैं, ऑनलाइन भी आप ख़रीद सकते हैं। मतलब आप यही बता दें, आपका दिल खुश हो गया ना इधर हमारे पास बहुत खुश हूँ, बहुत खुश हूँ मैं। आपको लोग डराते तो कि नई जगह पे जा रहे हो? मुझे लोगों ने बहुत डराया कि नई जगह पे जा रहे हो, आपके साथ ये होगा वो होगा, लेकिन मैं यहाँ पे आया हूँ, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ और खुश यहाँ से बहुत ज़्यादा खुश होके जा रहा हूँ। अपनी खुशी से जानवर लिए हैं और बहुत राहत और मुनासिब और मन पसंद करके लिए, मनपसंद जानवर मुझे मिले। चलो ठीक, आपने थोड़ा सा उधर मैं तो कि यार कोई मसला ना हो जाए तो इसी वजह से वीडियो बनवाते। ठीक हो गया, मेरी तरफ देंगे। बड़ी मेहरबानी। चलो ठीक हो गया।